तो ये सुजुकी मिरांज, इसका फ्यूल इंजेक्शन 570 था। इसका फ्यूल पंप प्रेशर चेक करो, चेक करें। फ्यूल पंप प्रेशर इसका इतना है कि गेज का पैप ही देखा जाए। दोबारा ऑन करें ज़रा। अब आप प्रेशर चेक करें इसका, ये देखें, ये इसका फ्यूल का प्रेशर 100 PSI जा रहा है। हालांकि पैप लीक होने के बाद ये इसका प्रेशर बहुत हाई है। इसका प्रेशर जो होना चाहिए तकरीबन 55 से 60 होना चाहिए। तो ये बहुत ज़्यादा प्रेशर है इसका, यानी कि इसके अंदर ज़्यादातर जब चाइना का फ्यूल पंप हो उस सूरत में ये प्रेशर हाई होता है, इसके अलावा कोई रीज़न नहीं होती। इसमें फ्यूल पंप ज़्यादातर जब चाइना का फ्यूल पंप होता है उस सूरत में ये फ्यूल प्रेशर ज़रूरत से ज़्यादा हाई कर देता है। इसकी टैंकी खोलेंगे और फ्यूल पंप भी चेक करेंगे।